आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में? कांगो जंगल दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जंगल है। यह जंगल इतना बड़ा है कि इसमें जर्मनी जैसे 10 देश समा सकते हैं। इसका एरिया 37 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। 10,000 से भी अधिक पेड़ पौधे की प्रजातियां इस जंगल में पाई जाती हैं। यह जंगल सबसे खतरनाक होने के साथ साथ सबसे डरावना और रहस्यमय भी है। 5,000 तरह की स्तनधारी जीव, 1,000 तरह की खतरनाक पक्षी और 300 से भी ज्यादा अजीबोगरीब जानवरों की प्रजातियां इस जंगल में पाई जाती हैं। इस जंगल में ऐसे जीव पाए जाते हैं जिनके बारे में आम इंसान सोच भी नहीं सकते। इसी तरह की इंटरेस्टिंग फैक्ट वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें।